बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं सिकंदर हैदर और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिकल उर्दू ट्यूटोरियल्स चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम रिपेयरिंग करेंगे एसी किट। हमारे साथ एक स्प्लिट यूनिट का किट कुछ इस तरह का होता है, जिसमें कुछ आईसीज वगैरह, रिलीज वगैरह और कैपेसिटर वगैरह लगे होते हैं। कुछ सेंसर्स होते हैं जो हमारे साथ रूम टेम्परेचर और कॉइल टेम्परेचर को दिखाते हैं। यहाँ पर इस सर्किट में मसला ये है कि इसका जो ये रिले है आपको ठीक ठाक नज़र आ रहा है, लेकिन ये ख़राब हो चुका है। होता ये है कि जब वो लो वोल्टेज की सूरत में या किसी भी वजह से कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होता है, तो एक हाई करंट जनरेट करता है, यानी वो हाई करंट लेता है। और जिसकी वजह से जो ये इंटरनली इसके जो पॉइंट्स होते हैं, वो कुछ ख़ास मकदार के या ख़ास एम्पेयर के लिए बने होते हैं, लेकिन ज़्यादा करंट फ्लो होने की वजह से वो पॉइंट जो होते हैं एक दूसरे के साथ मेल्ट हो जाते हैं, जिससे ये रीली जो होती है वो ख़राब हो जाती है। अब बज़ाहिरी तौर पर ये रीली बिल्कुल ठीक ठाक है, इसमें कोई मसला है नहीं, लेकिन ये जो रीली है इंटरनली ख़राब हो चुकी है। अगर आप इसको ऑन करते हो या इस एसी को सप्लाई प्रोवाइड करते हो, तो ये रीली हमारे साथ इंटरनली मेल्ट हो चुकी है, तो ये कंप्रेसर को डायरेक्टली स्टार्ट कर लेता है। यानी कंप्रेसर में कोई भी ट्रैपिंग ऑप्शन होता नहीं है, जिसकी वजह से अगर लो वोल्टेज का मसला आ जाए या कुछ और वजह से कंप्रेसर मुसलसल चलता है, तो कंप्रेसर ख़राब भी हो सकता है। तो इसको टेस्ट करने के लिए सबसे पहले इस रीली को आप देखेंगे, तो ये रीली जो हमारे साथ इसके कुछ पॉइंट्स होते हैं, कॉइल पॉइंट्स होते हैं, और एक हमारे साथ इसमें एनो पॉइंट यूज़ होता है। अब इस रीले को अगर आप देखेंगे तो ये दो पॉइंट जो है ये कॉइल पॉइंट्स है, ठीक है। यानी यहाँ पर अगर सप्लाई आएगी तो ये रीली ऑपरेट होगी। इसी तरह इस सर्किट को यहाँ से सप्लाई प्रोवाइडेड भी है, तो ये पॉइंट जो है हमारे साथ ये कॉमन कहलाता है। यानी यहाँ से अगर पावर आता है तो इस सर्किट को भी मुहैया होता है, और जब ये रिली ऑपरेट होती है तो ये ओपन पॉइंट क्लोज बन जाता है और कंप्रेसर को आउटडोर यूनिट में स्टार्ट कर लेता है। अब अगर हम इसको टेस्ट करते हैं इस मल्टीमीटर के ज़रिए, तो हमें पहले मल्टीमीटर को कनेक्टिविटी सेटिंग पर करना है, ठीक है। अगर आपका कंप्रेसर मुसलसल चलता है और ट्रिप नहीं होता है, तो इसका ज़ाहिरी बात है कि रिली जो है वो इंटरनली ख़राब हो चुकी होगी, यानी जो इसके पॉइंट्स होए वो मेल्ट हो चुके होंगे एक साथ। तो ये हमेशा क्लोज पॉइंट ही बनाएगा। अब नॉर्मल हालत में इसके ये दो पॉइंट जो है वो ओपन होने चाहिए, जैसे यहाँ पर साइंबल दिया है ओपन सर्किट का, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कनेक्टिविटी टेस्ट पर लगा लेते हैं मीटर को, और फिर चेक करते हैं कि इसका काम ठीक कर रहा है या नहीं कर रहा है। अब ये दो पॉइंट्स अगर हम टेस्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं कि बीप का ऑप्शन मिल रहा है, और हमारे साथ ये दोनों पॉइंट जो है वो इंटरनली आपस में क्लोज आ रहा है, जो ओपन आने चाहिए लेकिन ये क्लोज आ रहे हैं। तो इसका मतलब यह है कि इसका जो रिली के जो दो पॉइंट्स है, कॉमन और नॉर्मली ओपन, वो इंटरनली आपस में मेल्ट हो चुके हैं एक दूसरे के साथ। तो इसकी रिपेयरिंग बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले आपने इस रीली के शेप वाली एक दूसरी रीली फाइंड आउट करनी है। किसी ओल्ड सर्किट में भी कर सकते हैं, देख सकते हैं। नया सर्किट भी अगर आप अगर नया रीली आपको बाज़ार में मिलता है तो आप वो भी डाल सकते हैं। बहरहाल अगर इस शेप की कोई रीली नहीं मिलती है, तो आप इसके साथ ओपन भी कोई रीली अटैच कर सकते हैं, जो तकरीबन 30 एम्पेयर या 20 एम्पेयर का लोड बर्दाश्त कर सकती हो। तो यहाँ पर मेरे साथ एक दूसरा सर्किट है, ठीक है। ये भी, इसमें भी हमारे साथ इसी शेप की रीली लगी हुई है। इसकी भी दो पॉइंट्स यहाँ पर बाहर निकले हुए, जिसमें एक कॉमन है और एक हमारे साथ नॉर्मली ओपन है, ठीक है। तो हमने करना क्या है कि इस रीली को यहाँ से हटा देना है और ये रीली लगा देनी है, ठीक है। तो यहाँ इसकी सोल्डरिंग करने के बाद मैं आपको आगे जाके समझाऊंगा।
तो जी जनाब, हमने पुरानी रिलीज़ हमने निकाल दी है और ये जो रिली है हमारे साथ है 12 वोल्ट डीसी का 25 एम्पेयर की इसकी कॉन्टैक्ट्स है। अगर हम इसे दोबारा टेस्ट करते हैं इसकी कॉइल को, तो इसका कॉइल जो है वो कम्प्लीटली ठीक है। यहाँ पर मैं थोड़ा फ़ोकस ले लेता हूँ और अगर आप रीडिंग देखेंगे तो हमारे साथ जो रीडिंग है वो कॉइल की बिल्कुल आ रही है, लेकिन इसके जो दोनों कॉन्टैक्ट्स है ये नॉर्मली ओपन होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर ये हमारे साथ नॉर्मली क्लोज है। आप देख सकते हैं इस बीप का साउंड दे रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जैसे इसको सप्लाई प्रोवाइड होगी, अगर एसी ऑफ हालत में भी होगा, रिमोट कंट्रोल से ऑफ भी होगा, तब भी ये कंप्रेसर को चलाएगा और हमारे साथ जो इंडोर यूनिट है, एवापोरेटर है, उस पे बर्फ़ बनेगी। अब हमने इसमें ये रीली चेंज कर दी है, सेम रेटिंग की हमने रीली लगा दी है, सेम शेप की। और अगर हम इसके जो कॉइल्स है उसको चेक करते हैं, तो कॉइल की रीडिंग हमें नज़र आ रही है कि बिल्कुल ठीक है इसका कॉइल। और इसकी ये दोनों कॉन्टैक्ट्स अगर हम चेक करते हैं तो हमारे साथ तो ओपन सर्किट आता है, जैसे कि मीटर में आउट ऑफ लिमिट है। तो इसका मतलब है कि जो रीली ख़राब होगी तो आपका जो इंडोर यूनिट है उस पर बर्फ़ बनेगा, आपका जो ब्लोअर होगा वो स्टार्ट नहीं होगा, लेकिन आपका कंप्रेसर मुसलसल चलेगा, जिसकी वजह से वो ख़राब भी हो सकता है। कभी-कभार ऐसा हो जाता है कि लोड शेडिंग के दौरान वो ऑटोमेटिकली जल्द से जल्द स्टार्ट होता है और उस वजह से कभी-कभार कंप्रेसर स्टार्ट नहीं ले पाता है। तो उस सूरत में वो कंप्रेसर की जो वाइंडिंग है वो भी ख़राब हो सकती है, मुसलसल चलने से भी ख़राब हो सकती है। तो जब भी आपका जो इंडोर यूनिट है वो स्टार्ट ना हो और आपका आउटडोर यूनिट स्टार्ट होता है ऑटोमेटिकली, तो उसका मतलब है कि आपके जो रिले है उसके इंटरनली जो कॉन्टैक्ट्स है वो आपस में मेल्ट हो चुके हैं। तो आपने उस सूरत में वो रिले हटा देनी है और एक नई रिले आपने उसमें लगा दी है। अगर उस शेप में आपको नई बाज़ार से अवेलेबल होती है तो वो लगा लीजिए, अगर नहीं अवेलेबल है तो आप ओपन भी एक रिले लगा सकते हैं। बहरहाल इसी के साथ ही आज की वीडियो ट्यूटोरियल ख़त्म होती है। मज़ीद ट्यूटोरियल के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हमें अपने दुआओं में याद रखिए। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।